नमस्कार दोस्तों, जय श्री कृष्ण। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ खुश होंगे, सुखी होंगे, संपन्न होंगे। दोस्तों, ये उपाय जो मैं आपको बता रही हूँ, आप इसको करके देखो। बहुत जल्दी रिजल्ट बहुत बढ़िया देखने के लिए मिलेगा। हाँ, उपाय बताऊं उसके पहले आप सभी को अलर्ट कर दूं कि काफी फ्रॉड लोग, बहुत सारे फ्रॉड लोग मेरे चैनल पर घुस गए हैं, जो कमेंट बॉक्स में अपना नंबर डाल रहे हैं और फोटो मेरा लगा देते हैं, जिसकी वजह से जो हमारे सीधे साधे सब्सक्राइबर्स हैं, इनके हाथ शिकार हो रहे हैं। ये लोग पैसे लूट लेते हैं। जो लेडीज आपसे बात करती है वो नकली बिना भदौरिया है, उससे आप सावधान रहें। कुछ ही दिनों में मैं अपना नया नंबर चैनल पर इंट्रोड्यूस करूंगी, जो मेरी चालू वीडियो में आएगा। सिर्फ आप उसी नंबर का कांटेक्ट करें। इन लोगों से सावधान रहें। जो जानकारी मैं आपको देने के लिए जा रही हूँ, यदि अच्छी लग जाए तो प्लीज लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को जितना ज्यादा हो सके शेयर करें। अभी दोस्तों, इस सर्दी का मौसम है। ज्यादातर लोगों को आपने देखा होगा खांसी, वो भी कफ वाली खांसी, जो बहुत ज्यादा परेशान कर देती है। ये खांसी हो रही है। वैसे तो बहुत ही अच्छा एक तरीका है। खांसी आपको बहुत ज्यादा हो रही है, कफ भी आ रहा है, तो आप जो चाय बनाते हैं उसमें तुलसी के पत्तों को अच्छे से पीस करके डालें। तुलसी के पत्ते जितना ज्यादा आप यूज करेंगे, खांसी में आपको उतनी जल्दी राहत देखने के लिए मिल जाती है। दूसरा, तुलसी के पत्तों को आप पीस लें और उसका रस निकाल लें। उसके रस में थोड़ी सी शहद मिक्स करें और इसको आप अपनी उंगली से चाटें। आप देखेंगे 2 या 3 बार आप इसको लेंगे, खांसी में आपको राहत मिल जाएगी। और अभी दोस्तों, अमरूद हर जगह बिक रहे हैं। कफ वाली खांसी के लिए अमरूद आशीर्वाद है। वैसे तो अमरूद खाने से खांसी बढ़ती है। खांसी बढ़ने की यही वजह है कि जो आपके अंदर ठंडक है, जो कफ है, ये अमरूद बाहर निकालता है। लेकिन इसी अमरूद को यदि आप अच्छे से भून लें, गैस या चूल्हे में अच्छे से भुने, जैसे आप आलू भूनते हैं, बैंगन भूनते हैं भर्त वगैरह बनाने के लिए, वैसे ही आपको अमरूद को भून लेना है। भून करके फिर आप उसको थोड़ा सा उसमें नमक मिलाएं और उसको खाएं। कफ वाली खांसी का ये रामबाण उपाय है। बहुत जल्दी आपको राहत मिल जाएगी। 2 बार लेंगे, 3 बार लेंगे, आपको तुरंत पता चल जाएगा। काफी राहत देखने के लिए मिलेगी। ज्यादा से ज्यादा नमक वाले गर्म पानी का गरारा करें। ये गरारे करने से आप देखेंगे कि आपके गले में राहत महसूस होगी। पानी, ठंडा पानी पीना छोड़ दें। जब तक भी आप इस खांसी के शिकार हैं, सर्दी है, जुकाम है, गर्म पानी पिए। गर्म पानी तमाम चीजों का रामबाण उपाय है। तो खांसी के और सर्दी के लिए छोटे से उपाय को जरूर करें। आप देखेंगे बहुत जल्दी फायदा होगा। करके देखिए। कोई ऐसी बात हो जो समझ में ना आ रही हो तो कमेंट बॉक्स में लिख करके पूछिए अवश्य। जय श्री कृष्ण।